हेलो। जी भाई बोलिए। हाँ सर, मेरे को खांसी का प्रॉब्लम है। अच्छा, कितने टाइम से खांसी है? मुझे करीब 1 साल से, 1 साल का 1 महीना होती है, फिर 2 महीना ठीक हो जाता है, फिर से 1 महीना होता है, 2 महीना ठीक हो जाता है, ऐसा होता है। जी, इसके लिए देखिए मैं आपको बताता हूँ, जिसको पुरानी खांसी है या रह रह करके खांसी होती है तो इसमें थोड़ी सी सावधानी ये रखनी है कि एक दही आप सेवन ना करिए, नींबू आपको नहीं लेना है और आपको हाँ, खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, इतना तो आपको ध्यान रखना है। पानी भी वो आप थोड़ा तो गर्म। बनती है, खट्टा हाँ छाछ वगैरह, दही वगैरह बन रही है। ठीक है, तो अच्छी बात है। तो औषधि के रूप में एक औषधि आप नोट कर लीजिएगा, स्वासारी क्वाथ हमारा एक काढ़ा है, बहुत ही अच्छा है, आपको हमारे सभी सेंटरों में सब जगह मिल जाएगा। अभी जैसे मौसम परिवर्तन हो रहा है तो मैं चाहता हूँ कि काढ़ चाय की जगह यदि कुछ दिन स्वासारी काढ़ा यदि पूरे लोग पी लें तो तत्काल इससे पूरा गला साफ हो जाएगा, कितनी भी पुरानी खांसी हो, कितना भी बड़ा इन्फेक्शन हो वो ठीक हो जाएगा। और एक स्वासारी तरल करके एक औषधि है, सिरप है पीने की, तो चाहे छोटे बच्चों से लेकर बड़ा कोई भी हो। हाँ, हालांकि जो डायबिटीज़ के पेशेंट है क्योंकि इसमें मीठा इसलिए वो ना पिए, बाकी सब लोग इसमें थोड़ा गर्म पानी मिला लीजिए और इसको आप गर्म पानी मिला करके इसको आप पी लीजिए लगभग 2 ढक्कन, तो आप देखेंगे दिन में 2 बार पीने से भी वो कितनी भी पुरानी खांसी हो ठीक हो जाती है। अभी 2-3 दिन पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि अभी 3-4 दिन के पहले की बात है, हमारा क्योंकि हॉस्पिटल वो NABH स्टैंडर्ड का हॉस्पिटल है, पूरे देश के अंदर इस तरह के मुश्किल से कुछ इन्हीं गिने चुने आयुर्वेदिक हॉस्पिटल हैं, तो उसका इंस्पेक्शन था, तो उसके में आए हुए एक बहुत बड़े 3-4 डॉक्टर थे और उन्होंने कहा कि मैं उनको एक का बिल्कुल गला बैठा हुआ था और खांसी हो रही थी भयानक। हमने कहा भाई साहब, वो आयुर्वेद के डॉक्टर थे, मैंने कहा कि आप आयुर्वेदिक दवाई क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा अच्छा जी टाइम लगेगा, और कुछ 1-2 एलोपैथिक दवाइयों का नाम बताया, बोले ये लेनी पड़ेगी। मैंने निवेदन भी किया कि मैंने कहा आयुर्वेद वाले होकर के आप, आयुर्वेद पर भरोसा होना चाहिए, मैंने कहा कुछ मत लेना, मैं दे रहा हूँ, यदि कल तक ठीक ना हो जाए तो फिर मुझे बताना। मैंने अभी दवाई दे दी, तो उसमें कुछ नहीं, स्वासारी तरल में मैंने गर्म पानी में मिला करके उनको दिया, और हमारी एक स्वासारी रस करके एक पाउडर है 2 ग्राम को, मैंने कहा उसको आप शहद मिला के चाट लो, वो चटा दिया। चटाने के बाद में मैंने कहा था शाम को ले लेना, उन्होंने नहीं ली, परंतु दूसरे दिन सुबह तक उनका गला एक बार के औषधि से ही पूरी तरह से ठीक हो गया था। मैं उदाहरण इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आयुर्वेद वालों को भी कई बार आयुर्वेदिक औषधियों में भरोसा कम होता है, परंतु भरोसा हो या ना, प्रयोग करेंगे तो परिणाम जरूर मिलेगा। तो स्वासारी रस को आप ले लो कुछ दिन, और गले में जैसे बार बार खांसी उठती है तो उसके लिए हमारी खदिरादी बटी है, लवंग आदि बटी है, और एक कंठ सुधा करके तीसरी बटी है। तीनों में से जो गोली आपको अच्छी लगे उस गोली को आप चूस सकते हैं, उससे आपकी खांसी 100% ठीक हो जाएगी, और इसको आप जरूर करिएगा। मेरी बहुत शुभकामनाएं। क्योंकि खांसी बहुत परेशान जरूर करती है, परंतु वह असंभव या असाध्य बीमारी नहीं है। आप थोड़ी सी सावधानी रखिए, थोड़ी सी औषधियाँ ले लीजिए। हमारी खांसी तो सामान्य यूँ खांसी तो च्यवनप्राश से भी ठीक हो जाता है।